है दोस्तों, DLK.com में आप सभी का स्वागत है। जो लोग उत्तर प्रदेश में पुलिस के लिए सब इंस्पेक्टर SI, सब इंस्पेक्टर SI क्लर्क और सब इंस्पेक्टर ASI अकाउंटेंट के लिए फॉर्म फिल किए थे 760 पदों के लिए, उन सभी लोगों का जो टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आने वाला है। और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है वो निर्धारित कर दी गई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये देख सकते हैं 22 जुलाई यानी कल इसको शाम को निर्धारित कर दिया गया था। और इसका जो एग्ज़ाम होगा 28 और 29 जुलाई को होगा। तो आप सभी को इस वीडियो को देखते रहना है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इस रिलेटेड, आप जो है ये जो टाइपिंग देख रहे हैं, हिंदी की टाइपिंग और इंग्लिश की टाइपिंग, आप जो है घर बैठे सिर्फ 4 से 5 दिनों में आसानी से सीख सकते हैं। और आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो आप जो है बिल्कुल आसानी से सीख सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे फ्री सॉफ्टवेयर देने वाले हैं जो कि आप जो है तुरंत उन सबको डाउनलोड करके घर बैठे, बस कहीं जाना होना नहीं है, आप जो है खूब ज़्यादा प्रैक्टिस करके आप जो है 25 वर्ड प्रति मिनट और इंग्लिश के 30 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग सीख सकते हैं बहुत ही आसानी से। बस इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में आपको ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर बताने जा रहे हैं जो कि आपने कभी सुने नहीं होंगे, और ये आपकी टाइपिंग एकदम भरपूर बढ़िया से करा देंगे। और आने वाले जो भी एग्ज़ाम रहेंगे उन सभी एग्ज़ाम में भी ये सॉफ्टवेयर आपको काफ़ी मदद करेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए आपको DLK.com को ऑफिशियल वेबसाइट में चले आना है। DLK.com को ऑफिशियल वेबसाइट DEALCARER आपको यहीं गूगल में लिख देना है, या फिर URL बॉक्स में लिखेंगे तो DLK.com को ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाएंगे। और यहाँ पे आने में एडमिट कार्ड में आप दिखेंगे यूपी पुलिस SI ASI LDC क्लर्क टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड। क्लिक करते ही आप जो है यहाँ आ जाएंगे। पूरी डिटेल आप देख सकते हैं। यहाँ से आप जो है लिंक एक्टिवेट आज ही हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम डेट यहाँ पे है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप जो है एग्ज़ाम डेट देख पाएंगे। और इसके बाद यहाँ लिखा है टाइपिंग टेस्ट सॉफ्टवेयर, क्लिक करिए। और क्लिक करते ही आप जो है यहाँ आ जाएंगे, देखेंगे यूपी पुलिस SI सॉफ्टवेयर। दोस्तों, टाइपिंग के लिए हम आपको यहाँ पे 5-7 बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट सॉफ्टवेयर लेके आए हैं। और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट सॉफ्टवेयर जो है वो है टाइपिंग मास्टर 10। जी हाँ, ये है टाइपिंग मास्टर प्रो। और यहाँ पे आप जो है हिंदी इंग्लिश में टाइपिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है सेटिंग करके हिंदी और इंग्लिश में कन्वर्ट करके यहाँ पे टाइपिंग सीख सकते हैं। एक कुर्ती देव का हिंदी रहता है, यहाँ पे देखेंगे एक कीबोर्ड बताया जा रहा है इंग्लिश का, और जैसे इसे कन्वर्ट करेंगे तो ये हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको उंगली बताई जाएगी किस उंगली से आपको टाइपिंग करना है। 5 से 7 दिनों में बहुत ही आसानी से आप टाइपिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे और भी कुछ सॉफ्टवेयर बताए जा रहे हैं जो कि आपको देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू बताया जा रहा है किस उंगली को कैसे प्रेस करना है। और ये देख के आप आसानी से इंग्लिश हिंदी वगैरह के टाइपिंग को सीख सकते हैं। तो इनको आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए टाइपिंग ट्रेनर भी है, ये भी आपको सिखाता है। और यहाँ पे हम जितने भी सॉफ्टवेयर लेके आए हैं सारे सॉफ्टवेयर आपको बहुत ही अच्छी से जानकारी देते हैं। ये सारे सॉफ्टवेयर आप जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कहीं भी दौड़ने भागने की जरूरत नहीं है, बस क्लिक करेंगे तो आप जो है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंचेंगे और इनको आप डाउनलोड कर पाएंगे। डाउनलोड करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। जितने भी आने वाले एग्ज़ाम होंगे सभी एग्ज़ाम में ये सारे सॉफ्टवेयर काम कर जाएंगे। और अगर आप जो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं तो हम जो है शाम तक एक वीडियो लेके आएंगे जिसमें आप अपने मोबाइल में कीबोर्ड लगा के आप भी अच्छी टाइपिंग कर सकते हैं। जी हाँ, मोबाइल में भी कीबोर्ड लग जाता है और आप जो है इससे भी टाइपिंग कर सकते हैं, मोबाइल से भी टाइपिंग कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। आप अगर चाहते हैं कि आप मोबाइल से भी टाइपिंग सीख सकें, मोबाइल में भी कीबोर्ड लगा के, तो आपको कीबोर्ड ख़रीदना होगा, अच्छा सा कीबोर्ड ख़रीदना होगा। और इससे आप जो अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके मोबाइल से कनेक्ट करके आप जो है टाइपिंग कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। और इसके जो एडमिट कार्ड को आप जो है यहाँ पे आज एक्टिवेट हो जाएगा। हम जैसे एक्टिवेट होता है हम आपको बता देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। और जितने भी होने वाले एग्ज़ाम होंगे, जितने भी एग्ज़ाम आएंगे, सभी एग्ज़ाम में ये आप टाइपिंग वाले में सभी में ये टाइपिंग का सॉफ्टवेयर है, सभी में काम करेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और बने रहिए हमारे वेबसाइट DLK.com के साथ।